तो ये हमारी फोर्ड इकोस्पोर्ट डीजल, इसमें इंजेक्टर की दिक्कत आ रही थी, तो हमारी गाड़ी जो है मिसिंग कर रही थी। तो भाई ये हमारा जो है इसका इंजेक्टर है, ये जो है रिपेयर हुए हैं। इसके बाद हम इसकी फिटिंग करेंगे, फिर हम इसके बाद स्टार्ट करके देखेंगे। इंजेक्टर, तो भाई ये जो है हमारा इंजेक्टर है, इसका सही तरीका जो है इसका लगाने का, सबसे पहले तो क्या करना है, हमें इसमें इसकी इंजेक्टर की वॉशर लगानी है, उसके बाद ही हमें लगाना है, नहीं तो इंजेक्टर हमारा लीक हो जाएगा। तो भाई जब हम आपको इंजेक्टर लगा के दिखाएंगे इसका सही तरीका क्या होता है। तो भाई ये जो है इसकी इंजेक्टर की सपोर्ट है, जिसके इंजेक्टर हमारा ताकि हिले ना, इसके लिए सपोर्ट होती है। अब हम दिखाएंगे आपको ये लगाना कैसे है। तो सबसे पहले क्या है, इसको हमें इस तरह से इस कट में फंसाना है, उसके बाद हमें यहाँ पे जो है फिट करना है। दिख रहा है अंदर।